हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल राउंड टू लर्न में। दोस्तों आज हम एक ये वीडियो जो है ये लाए हैं। इसमें हम बताने वाले हैं कि एमआई ऑडियो रिसीवर को अगर आपको पेयर करने में कोई दिक्कत आ रही है, मतलब आप इसको पेयर करते हैं लेकिन आप हेडफोन लगाते हैं तो आवाज़ नहीं आती, तो ये वीडियो इस पर होगी कि मतलब हम इसको कैसे पेयर करें फिर जैसे मेरी आवाज़ आई, क्योंकि ये कॉस्टली होता है। अगर ये ख़राब हो गया तो हमारा कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये मेरे साथ अभी रिसेंटली हुआ कि मैंने इसको पेयर तो कर दिया, उसके बाद भी ये काम कर नहीं रहा था सही से। मतलब ये पेयर हो गया और आवाज़ वहाँ से बंद हो गई, मतलब ये कनेक्ट हो गया इसका मतलब। लेकिन जब हम हेडफोन लगा रहे तो आवाज़ ही नहीं आ रही। तो इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि इसको किस तरीके से पेयर करें, या कुछ सेटिंग होंगी जो मोबाइल में हमें करनी पड़ेंगी, उसके बाद जो है हमारा ऑडियो प्रॉपरली आने लगेगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक के देखिए, आपको इसमें पूरा सॉल्यूशन हम दिखाने की कोशिश करेंगे। और कोशिश क्या मैंने किया है और मेरा वर्क किया, तो हो सकता है आपका भी कर जाए। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे आप मुझे डीएम कर सकते हैं। तो आगे की वीडियो मोबाइल स्क्रीन पे देखते हैं कि कैसे हमें सेटिंग करनी है। तो दोस्तों आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ, और अब हमें करना क्या है कि जाना अपने ब्लूटूथ पे हमें क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए ये मेरा एमआई ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर जो है यहाँ पे पेयर हुआ है। अब इस पर हम यहाँ पे ये जो एरो बना हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे जैसे ये फ़ोन कॉल है और मीडिया है और कॉन्टेक्ट शेयरिंग है, ये सब चीज़ें ऑन है कि नहीं। तो हमें करना क्या होगा कि इसको ऑन करना पड़ेगा। तो ये मीडिया, फ़ोन कॉल, ऑडियो, कॉन्टेक्ट शेयरिंग, ये सब हमें ऑन कर देना होगा। खैर ये कॉन्टेक्ट शेयरिंग आप करें या ना करें, मीडिया और फ़ोन कॉल्स तो आपको करना ही पड़ेगा। तो ये जब आप इतना कर लेंगे और देखेंगे कि हर चीज़ इसमें जो भी फ़ोन कॉल, मीडिया, कॉन्टेक्ट शेयरिंग, ये अगर तीनों आपके ऑन हैं तो डेफिनेटली क्या होगा, आपका ऑडियो आएगा ही। यही दिक्कत होती है कि कभी कभी हम लोगों से सेटिंग गड़बड़ हो जाती है, और हम लोग को क्या होता है कि एमआई ऑडियो रिसीवर या कोई भी ऑडियो रिसीवर है उसमें से हमें आवाज़ ही नहीं आती है। और ऐसा आपके हेडफोन के साथ भी हो सकता है। कोई आप अगर ब्लूटूथ वायरलेस हेडफोन आपका होगा तो अगर आप में जो है उसमें भी अगर कभी दिक्कत कोई आए तो आप यहीं से उसको सही कर सकते हैं और डेफिनेटली ये वर्क करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो ज़रा सा भी, तो आप प्लीज़ उस चीज़ को लाइक करें और अपने दोस्तों को के साथ शेयर करें। और ये मैंने जो है वीडियो तभी बनाया है जब मेरे साथ ये प्रॉब्लम आई। तो ये जेन्युइन प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है कि ये फर्जी मैंने बताया है। मेरा जो है ऑडियो रिसीवर काम करना स्टार्ट उसने कर दिया है, और ये महंगा था। और अगर मैं नहीं अगर इसकी सेटिंग देखता तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा लॉस होता। बहुत बड़ा क्या मतलब, मेरे लिए तो बहुत बड़ा ही होता, कि 1000 का ही मिलता है ऑडियो रिसीवर। तो चलिए, कहना यही था कि आप लोग जो है इतने दिन के बाद भी आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जबकि मैं काफ़ी दिन से अब्सेंट रहा अपने चैनल पे, और आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं। तो इसी तरीके से आप प्यार देते रहें। अब वीडियो हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द लाते रहें। तो अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। और डिस्क्रिप्शन से में लिंक दिया गया है इंस्टाग्राम का, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। और उसमें आप हमें डीएम करके आप कोई भी अपनी क्वेरी हमसे पूछ सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन कर सकते हैं। और कमेंट में भी आप जो है कुछ पूछ सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। हैव अ ग्रेट डे।